अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत होंगे। तो दोस्तों सामने से आ रही है 47 है रहमान बाबा एक्सप्रेस, कराची कैंट से निकली है और पेशावर इसकी मंजिल है। तो 47 अब रहमान बाबा एक्सप्रेस आ रही है HGV 20 के साथ, अप्रोच बनाएगी डिग रोड स्टेशन। तो 47 अब रहमान बाबा एक्सप्रेस कराची से पेशावर जाने वाली ट्रेन जो कि अप्रोच बना रही है डिग रोड रेलवे स्टेशन। बयासी 11 HGV 30 8221 लगा हुआ है। तो दोस्तों ये आ रही है गेट डाउन तेज़गांव, रावलपिंडी से कराची आने वाली ट्रेन जो कि अराइवल कर रही है डिग रोड जंक्शन।